नमस्कार, मैं हूं सुरेंद्र सिंह रावत और स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल चेजिंग माइल्स में एक बार फिर एक नई वीडियो के साथ। ये वीडियो भी एक स्केच का वीडियो होने वाला है और ये रहा हमारा बोर्ड, ये रही हमारी ड्राइंग शीट और वो रहा हमारा मोबाइल स्टैंड। तो करते हैं स्केच जल्दी से शुरू। '99 में भारत की राजनीति से जुड़ी एक बहुत बड़ी घटना हुई थी। 17 अप्रैल 1999 को तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार 13 महीने के कार्यकाल के बाद सिर्फ एक वोट की वजह से गिर गई थी। उस समय AIADMK की अध्यक्ष जयललिता ने अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में चल रही NDA सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया था। इससे सरकार अल्पमत में आ गई थी। बहुमत साबित करने के लिए अटल जी की सरकार के पास पर्याप्त संख्या नहीं थी और उनकी सरकार सिर्फ एक वोट से गिर गई थी। अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार के विरोध में 270 वोट पड़े थे जबकि उनके पक्ष में 269 वोट डाले गए थे। कांग्रेस पार्टी की का संकोच, कांग्रेस पार्टी की झिझक मैं समझ सकता हूं, लेकिन उनका मन बटा हुआ है। हमें हटाने की उत्कट लालसा और सत्ता में भागीदार बनने की इच्छा, और उसके साथ अपने बल पर आगे बढ़ने का फैसला। कठिनाइयां हैं लेकिन मुझे विश्वास है कि कठिनाइयों को हल करने का लोकतांत्रिक तरीका निकाला जाएगा। तो ये सरकार के चलने और न चलने का सवाल नहीं, ये देश चलेगा कि नहीं चलेगा। सत्ता का खेल तो चलेगा, सरकारें आएंगी जाएंगी, पार्टियां बनेगी बिगड़ेंगी, मगर ये देश रहना चाहिए, इस देश का लोकतंत्र अमर रहना चाहिए। ऊंचे पहाड़ों पर पेड़ नहीं लगते, पौधे नहीं उगते, न घास ही जमती है, जमती है सिर्फ बर्फ जो कफन की तरह सफेद और मौत की तरह ठंडी होती है। मेरे प्रभु, मुझे इतनी ऊंचाई कभी मत देना, गैरों को गले न लगा सकूं ऐसी रुखाई कभी मत देना। आज सिंधु में द्वार उठा है, नगपत फिर ललकार उठा है, कुरुक्षेत्र के कण कण से फिर पांचजन्य हुंकार उठा है, शत शत आघातों को सहकर जीवित हिंदुस्तान हमारा, जग के मस्तक पर रोली सा शोभित हिंदुस्तान हमारा। भगवान राम ने कहा था, मैं मृत्यु से नहीं डरता, अगर डरता हूं तो बदनामी से डरता हूं, लोकापवास से डरता हूं। टूटे हुए सपने की सुने कौन सिसकी, अंतर को चीर व्यथा पलकों पर ठिठकी, हार नहीं मानूंगा रार नहीं ठानूंगा, काल के कपाल पर लिखता जाता हूं गीत नया पल गीत नया। हरी दोपहरी में अंधियारा सूरज परछाई से हारा, अंतरतम का मेह निचोड़े बुझी हुई बाती सुलगाए, आओ फिर से आहुति बाकी यज्ञ अधूरा, अपनों के विघ्नों ने घेरा, अंतिम जय का वज्र बनाने नवदीच हड्डियां गलाए, आओ फिर से दिया जलाए, आओ। वो
एक नहीं दो नहीं करोड़ 200 समझौते हैं जो पाकिस्तान से कहा गया है, एक नहीं दो नहीं करोड़ 200 समझौते पर स्वतंत्र भारत का मस्तक नहीं झुकेगा। अगर इस बलिदानों से अर्जित है स्वतंत्रता, अगर इस बलिदानों से अर्जित यह स्वतंत्रता, शिवश्रेद शोणित से किंचित यह स्वतंत्रता, त्याग तेज तप बल से रक्षित यह स्वतंत्रता, दुखी मनुजता के हित अर्पित यह स्वतंत्रता, इसे मिटाने की साजिश करने वालों से कह दो चिंगारी का खेल बुरा होता है। इसे मिटाने की साजिश करने वालों से कह दो चिंगारी का खेल बुरा होता है, औरों के घर आग लगाने का जो सपना वह अपने ही घर में सदा खड़ा हो, अपने ही हाथों तुम अपनी कब्र न खोदो, अपने ही हाथों तुम अपनी कब्र न खोदो, अपने पैरों आप कुल्हाड़ी नहीं चलाओ, ओ नादान पड़ोसी अपनी आंखें खोलो, आजादी अनमोल न इसका मोल लगाओ। पर तुम क्या जानो आजादी क्या होती है, पर तुम क्या जानो आजादी क्या होती है, तुम्हें मुफ्त में मिली न कीमत गई चुकाई, अंग्रेजों के बल पर दो टुकड़े पाए हैं, मां को खंडित करते तुमको लाज ना आई, अमरीकी शस्त्रों से अपनी आजादी को दुनिया में कायम रख लोगे यह मत समझो, अमरीकी शस्त्रों से अपनी आजादी को दुनिया में कायम रख लोगे यह मत समझो, 10-20 अरब डॉलर लेकर आने वाली बर्बादी से तुम बच लोगे यह मत समझो, धमकी जिहाद के नारों से हथियारों से कश्मीर कभी हथियार लोगे यह मत समझो, हमलों से अत्याचारों से संहारों से भारत का शीश झुका लोगे यह मत समझो। जब पंजाब में उनकी होली खेली जा रही थी तो मैंने एक छोटी सी कविता लिखी थी, अब तो वहां स्थिति सुधर गई है, पंजाब के बारे में लिखा था, दूध में दरार पड़ गई, दीवार में दरार पड़ती है, दिल में दरार पड़ती है, लेकिन पंजाब में भाई भाई के बीच में जो स्थिति पैदा हुई उसको मैं इन शब्दों में वर्णित कर रहा हूं, दूध में दरार पड़ गई, खून क्यों सफेद हो गया, खून क्यों सफेद हो गया, भेद में अभेद खो गया, बट गए शहीद गीत कट गए, कलेजे में कटार कड़ गई, दूध में दरार पड़ गई, खेतों में बारूदी कंध टूट गए नानक के छंद, खेतों में बारूदी गंध टूट गए नानक के छंद, शतरुग सहम की व्यचित सी वितस्ता है, बसंत से बाहर झड़ गई, दूध में दरार पड़ गई, अपनी ही छाया से वैर, अपनी ही छाया से वैर, गले लगने लगे हैं गैर, खुदकुशी का रास्ता तुम्हें वतन का वास्ता, बात बनाए बिगड़ गई, दूध में दरार पड़ गई। कश्मीर के नंदन वन को किसने है सुलगाया, आज तक सुलग रहा है, कश्मीर के नंदन वन को किसने है सुलगाया, किसने छाती पर अन्यायों का अंबार लगाया, आग खोल कर देखो घर में भीषण आग लगी है, धर्म सभ्यता संस्कृति खाने दानव सुधा जगी है, हिंदू कहने में शर्माते दूध न जाते लाज न आती, घोर पतन है अपनी माँ को माँ कहने में पतती छाती। दिया जलाए आओ फिर से दिया जलाए, भरी दोपहरी में अंधियारा सूरज परछाई से हारा, अंतर तम का मेह निचोड़े बुझी हुई बाती सुलगाए, आओ फिर से दिया जलाए, हम पड़ाव को समझे मंजिल, हम पड़ाव को समझे मंजिल, लक्ष्य हुआ आंखों से ओझल, वर्तमान के मोह जाल में आने वाला कल न भुलाए, आओ फिर से दिया जलाए, आहुति बाकी यज्ञ अधूरा,
आहुति बाकी यज्ञ अधूरा अपनों के विघ्नों ने घेरा अंतिम जय का वज्र बनाने नव दधीच हड्डियां गलाए आओ फिर से दिया जलाए। पेड़ के ऊपर चढ़ा आदमी ऊंचा दिखाई देता है, जड़ में खड़ा आदमी नीचा दिखाई देता है। आदमी ना ऊंचा होता है ना नीचा होता है, ना बड़ा होता है ना छोटा होता है, आदमी सिर्फ आदमी होता है। पता नहीं सीधे सपाट सत्य को दुनिया क्यों नहीं जानती, और अगर जानती है तो मन से क्यों नहीं मानती। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आदमी कहां खड़ा है, पथ पर या रथ पर, तीर पर या प्राचीर पर, फांसी के तख्ते पर या दिल्ली के तख्त पर। फर्क इससे पड़ता है कि जहां खड़ा है या जहां उसे खड़ा होना पड़ा है वहां उसका धरातल क्या है। कदम मिलाकर चलना होगा, बाधाएं आती है आए, घृणा प्रलय की घोर घटाए, पांवों के नीचे अंगारे सर पर बरसे यदि ज्वालाएं, निज हाथों से हंसते हंसते आग लगाकर चलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। बाधाएं आती है आए, घृणा प्रलय की घोर घटाए, पांवों के नीचे अंगारे सर पर बरसे यदि ज्वालाएं, निज हाथों से हंसते हंसते आग लगाकर चलना होगा, कदम मिलाकर हास्य रुदन में तूफानों में। ये शब्दावली पर ध्यान दी, हास्य रुदन में तूफानों में, अमर संख्यक बलिदानों में, उद्यानों में, वीरानों में, अपमानों में, सम्मानों में, उन्नत मस्तक उभरा सीना, पीड़ाओं में पलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। अंधियारे में, उजियारे में, अंधकार में, कलकछार में, बीच धार में, घोर घड़ा में, भूत प्यार में, हरक जीत में, दीर्घ हार में, जीवन के शतशत आकर्षक अरमानों को जलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। सम्मुख फैला अमर ध्येय पथ, सम्मुख फैला अमर ध्येय पथ, प्रगति चिरंतन कैसी इतिहास, सुस्मित हर्षित कैसे श्रमश्रत, असफल सफल समान मनोरथ, सब कुछ देकर कुछ न मांगते पावस बनकर ढलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। ये बंटवारे की पृष्ठभूमि में लिखी गई कविता है, किंतु आज पुत्रों के शोणित से रंजित वसुधा की छाती, टुकड़े टुकड़े हुई विभाजित बलिदानी पुरखों की थाती, कण कण पर शोणित बिखरा है पग पग पर माथे की रोली, इधर मने सुख की दीवाली और उधर जनधन की होली, मांगों का सिंदूर चिता की भस्म बना हा हा खाता है, अगणित जीवन दीप बुझाता, पापों का झोंका आता है, तट से अपना सर टकरा कर झेलम की लहरें पुकारती, यूनानी का रक्त दिखाकर चंद्रगुप्त को है गुहार, रो रो कर पंजाब पूछता किसने है दो आप बनाया, रो रो कर पंजाब पूछता किसने है दो आप बनाया, किसने मंदिर गुरुद्वारों को अधर्म का अंधार दिखाया, खड़े देहली पर हो किसने पौरुष को ललकारा, किसने पापी हाथ बढ़ाकर माता मुख उतारा। गीत नया गाता हूं, गीत नया गाता हूं, टूटे हुए तारों से फूटे वासंती स्वर, पत्थर की छाती में उगाया नव अंकुर, झरे सब पीले पात कोयल की कुहक रात, प्राची में अरुणिमा की रे देख पाता हूँ, गीत नया गाता हूँ, गीत नया गाता हूँ। इसका अंतिम है, टूटे हुए सपने की सुने कौन सिसकी, टूटे हुए सपने की सुने कौन सिसकी, अंतर को चीर व्यथा पलकों पर ठिठकी, हार नहीं मानूंगा रार नहीं ठानूंगा, काल के कपाल पर लिखता मिटाता हूँ, गीत नया गाता हूँ। गीत नहीं गाता, गीत नहीं गाता हूं, बेनकाब चेहरे हैं, दाग बड़े गहरे हैं, टूटता तिलस्म आज सच से भय खाता हूं, गीत नहीं गाता। लगी कुछ ऐसी नजर,
लगी कुछ ऐसी नजर बिखरा शीशे सा शहर, अपनों के मेले में मीत नहीं पाता हूँ, गीत नहीं गाता, गीत नहीं गाता। पीठ में छुरी सा चांद रह गया रेखा फांद, मुक्ति के क्षणों में बार बार बंध जाता हूँ, गीत नहीं गाता, गीत नहीं गाता। आंसू है न मुस्कान है, किटकी झील के तट पर रखेला गुनगुनाता हूँ, न मैं चुप हूँ न गाता हूँ। टूटे हुए तारों से फूटे वासंती स्वर, पत्थर की छाती में उगाया नवांकुर, झरे सब पीले पात, कोयल की कुहक रात, प्राची में अरुणिमा की रेख देख पाता हूँ, गीत नया गाता हूँ। मौत से ठन गई, जूझने का मेरा कोई इरादा नहीं, जूझने का मेरा कोई इरादा न था, मोड़ पर मिलेंगे इसका वादा न था, रास्ता रोक कर खड़ी हो गई, ये लगा जिंदगी से बड़ी हो गई, मौत जिंदगी से बड़ी कैसे हो सकती। जूझने का मेरा कोई इरादा न था, मोड़ पर मिलेंगे इसका वादा न था, रास्ता रोक कर वह खड़ी हो गई, यूं लगा जिंदगी से बड़ी हो गई। मौत की उम्र क्या दो पल भी नहीं, जिंदगी सिलसिला आजकल की नहीं, मैं जी भर जिया। मैं मन से मरूं, देखिए कवि का मन, मैं जी भर जिया मैं मन से मरूं, लौट कर आऊंगा कूच से क्यों डरूं, तू दबे पांव चोरी छिपे से ना, सामने वार कर फिर मुझे आजमा, मौत से बेखबर जिंदगी का सफर, शाम हर सुरमई रात बंसी का स्वर, बात ऐसी नहीं कि कोई गम ही नहीं, बात ऐसी नहीं कि कोई गम ही नहीं, दर्द अपने पराये कुछ कम भी नहीं, प्यार इतना परायों से मुझको मिला, ना अपनों से बाकी है कोई गिला, हर चुनौती से दो हाथ मैंने किए, आंधियों में जलाए हैं पुश्ते दिए, रास्ता रोक कर खड़ी हो गई, ये लगा जिंदगी से बड़ी हो गई, मौत जिंदगी से बड़ी कैसे हो सकती। तो ऐसे थे हमारे अटल जी, राष्ट्रवादी, प्रखर प्रवक्ता, सादगी भरा जीवन जीने वाले। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और वो सब्सक्राइब वाला बटन जरूर दबाइएगा। तो मिलते हैं इसी तरीके की किसी दूसरी वीडियो पे, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू। भविष्यवाणी करने का साहस करता हूँ, अंधेरा छटेगा, सूरज निकलेगा, कमल खिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।